मैं हूँ कृष्ण, वही नंद नंदन, जिसकी मुरली की तान पर सारा ब्रज झूम उठता था, जिसकी बाल लीलाओं पर देवता भी मोहित हो जाते थे, वही जिसने प्रेम को भक्ति का सबसे पवित्र स्वरूप बनाया, और वही राधा का श्याम, जिसके बिना सृजन अधूरा है, साज अधूरा है और होली के रंग भी अधूरे हैं। आओ मेरे साथ ब्रज की गलियों में, वो गलियां जहां रंगों की बौछार थी, जहां हंसी की गूंज थी, जहां प्रेम हवा में घुला था, जहां होली सिर्फ रंगों का नहीं, दिलों को जोड़ने का त्योहार था। क्या तुम सोच सकते हो, जब मैंने पहली बार राधा को रंगा था तब क्या हुआ था? वो सिर्फ गुलाल का नहीं, प्रेम का रंग था, एक ऐसा रंग जो कभी नहीं छूटा। आज मैं तुम्हें उसी होली का अनुभव कराऊंगा और इस कहानी के अंत में बताऊंगा कि ये त्योहार कैसे जन्मा, कैसे हमारी होली सारी दुनिया का सबसे रंगीन उत्सव बन गई। बचपन में मैं अक्सर माँ यशोदा से पूछता, माई मैं तो सांवला हूं और राधा इतनी गोरी क्यों? माँ हंसकर कहती, तो जा अपने रंग में उसे भी रंग दे। ये सुनकर मेरे मन में एक शरारत सूझी। एक दिन जब राधा अपनी सखियों के साथ यमुना किनारे खेल रही थी, मैं चुपके से गुलाल लेकर पहुंचा। धीरे से मैंने राधा के गालों पर गुलाल मल दिया। वो एक पल के लिए ठिठक गई, मेरी ओर देखा और फिर मुस्कुरा दी। उस दिन मैंने जाना कि प्रेम में कोई गोरा काला नहीं होता, प्रेम का केवल एक ही रंग होता है, अपनापन। इसके बाद मेरी और गोपियों की होली बस यही बन गई, शरारत, हंसी और प्रेम के रंग। मैं और मेरे सखा गोकुल, नंदगांव और बरसाना की गलियों में गोपियों को रंगने दौड़ते और वो हमें पकड़ने के लिए। और यही होली आज भी खेली जाती है। हर साल जब गुलाल उड़ता है, जब हंसी की गूंज सुनाई देती है, तो समझ लेना ब्रज की गलियों में खेली गई मेरी वही होली अब हर मन में बस गई है। तो आओ आज होली खेले वैसे ही जैसे मैंने राधा के साथ खेली थी, बिना भेदभाव, बिना डर, सिर्फ प्रेम के रंग में रंगकर। बरसाना, राधा का जन्म स्थान, मेरे लिए हमेशा से खास था। एक बार मैं और मेरे सखा नंदगांव से बरसाना गए। सोचा कि वहां की गोपियों को रंग डालेंगे, उनकी चंचल हंसी में अपना रंग घोल देंगे। पर जैसे ही हमने उन पर गुलाल उड़ाया, उन्होंने लाठियां उठा ली। बलराम ने घबराकर कहा, अरे कान्हा भागो। और फिर क्या था, हम दौड़ने लगे, इधर उधर छिपने लगे। लेकिन गोपियां भी कम न थी, हमें ढूंढ ढूंढ कर लाठियां मारी। उनके हर प्रहार में एक अनोखी मिठास थी, हर चोट में अपनापन झलकता था। मैं जानता था ये प्रेम की मार थी, जिसमें दर्द नहीं था बल्कि स्नेह की एक अनोखी भाषा थी। वो हंसी ठिठोली, वो भाग दौड़, वो नोक झोंक, यही तो हमारी होली थी। आज भी जब लोग बरसाना में लठमार होली खेलते हैं, तो वे सिर्फ रंगों से नहीं, हमारे उसी प्रेम भरे खेल से सराबोर हो जाते हैं। क्योंकि ये सिर्फ त्योहार नहीं, प्रेम को जीने का एक अनोखा अंदाज है। होली का नाम सुनते ही मन में रंगों की छटा उमड़ने लगती है। लेकिन मैंने सोचा, क्या होली सिर्फ रंगों से ही खेली जाए? प्रेम तो हर चीज में समाया है। प्रेम का रंग सबसे अनोखा होता है, जिसे न पानी से धोया जा सकता है, न समय इसे फीका कर सकता है। उस दिन वृंदावन की गलियां हंसी और उमंग से भरी थी। राधा अपनी सखियों के साथ खड़ी थी, गुलाल और रंगों से सराबोर होने को तैयार। लेकिन मैं कुछ अलग करना चाहता था। मैंने अपनी मुरली होठों से लगाई, उसकी मधुर तान पूरे वन में गूंज उठी और तभी एक चमत्कार हुआ। चारों ओर से
फूलों की बारिश होने लगी। गुलाब की कोमल पंखुड़ियां, चमेली की मदहोश कर देने वाली सुगंध, केवड़े और कनेर के खिले फूल। वृंदावन की हवा में प्रेम ही प्रेम घुल गया। कोई लाल था, कोई पीला, कोई सफेद, हर फूल अपने भीतर एक भावना समेटे था। राधा और उसकी सखियां ठिठक कर रह गई, आंखों में विस्मय, होठों पर हल्की मुस्कान। राधा ने मेरी ओर देखा, जैसे पूछ रही हो, कान्हा, ये कैसी होली है? मैं मुस्कराया और धीरे से कहा, देखा राधे, प्रेम की होली कैसी होती है? इसमें न कोई भेदभाव, न कोई डर, बस खुशबू, कोमलता और आनंद। यहाँ कोई जीतता नहीं, कोई हारता नहीं, बस सब प्रेम में भीग जाते हैं। वो दिन, वो फूल, वो सुगंध, राधा और उसकी सखियां सब उस होली में रंग गई, बिना किसी रंग के। आज भी वृंदावन के बांके बिहारी मंदिर में फूलों की होली खेली जाती है, जहां रंग नहीं बल्कि भक्ति और प्रेम बरसता है। क्योंकि असली होली वही होती है जो आत्मा को रंग दे, हृदय को सराबोर कर दे। प्रेम का रंग कभी नहीं उतरता, कभी फीका नहीं पड़ता, वो तो बस महसूस किया जाता है, हर जन्म, हर युग में। आज होली सिर्फ रंगों का त्योहार नहीं, बल्कि आत्मा के रंगने का उत्सव बन चुका है। मैंने पहली बार ब्रज में होली खेली, तब रंग सिर्फ चेहरे पर नहीं, दिलों में भी चढ़े थे। प्रेम का रंग, भक्ति का रंग, अपनेपन का रंग, जो कभी फीका नहीं पड़ता। और यही रंग आज भी हर गुलाल की बौछार में, हर हंसी की गूंज में बहता है। लेकिन सोचो, क्या होली बस बाहरी रंगों तक सीमित रहनी चाहिए? क्या असली होली वो नहीं, जहां मन के मैल धुल जाए, जहां ईर्ष्या, द्वेष और अहंकार जलकर राख हो जाए? इसलिए जब इस बार तुम किसी को रंग लगाओ, तो सिर्फ गुलाल मत उड़ाओ, अपने दिल में भी प्रेम और अपनापन का रंग भरो। अब मेरी एक शरारत में तुम भी शामिल हो जाओ। इस कथा को अपने दोस्तों के साथ बांटो, उन्हें बताओ कि असली होली क्या होती है। और हाँ, कमेंट में लिखकर बताओ, अगर मैं तुम्हारे साथ होली खेलने आता तो तुम मुझे कौन से रंग में रंगते?